गुगुस में बड़ी संख्या में महिलाओं ने ग्राम पंचायत में पहुंचकर पानी एवं अन्य समस्याओं को लेकर सरपंच को घेरा और अंत में समस्याओं का निराकरण अति शीघ्र होगा ये आश्वासन मिलने के बाद महिलाओं ने ग्राम पंचायत को खाली किया पानी की समस्या को लेकर घुगुस ग्राम पंचायत में महिलाओं का मोर्चा गुगुस ग्राम पंचायत के वार्ड क्रमांक एक में हो रहे पानी नाली कचरा जैसे अन्य मांगों को लेकर बुधवार को प्रभारी सरपंच सचिव व सदस्यों की मासिक सभा के समय पहुंचकर प्रभारी सरपंच संतोष नूने का महिलाओं ने घेराव किया और समस्या निवारण के आश्वासन के बाद ही महिलाओं ने ग्राम पंचायत को खाली किया गौरतलब है कि पिछले दो सालों से पानी की समस्या को लेकर कई बार घुस ग्राम पंचायत में ज्ञापन दिया गया सरपंच व सदस्यों की मासिक सभा में इस मांग की मंजूरी भी दी गई थी हाल ही में घुगुस ग्राम पंचायत के वार्ड क्रमांक छः में गांव का सबसे बड़ी पानी की टंकी का निर्माण कार्य पूर्ण कर लोकार्पण चंद्रपुर जिले के रहने वाले नामदार मंत्रियों के हाथों किया गया था लेकिन अभी तक किसी भी प्रकार के कार्य वार्ड क्रमांक एक में पूर्ण न होने से महिलाओं ने घुगुस ग्राम पंचायत में पहुँच सरपंच सचिव व सदस्यों के सामने अपना रोष व्यक्त किया है प्रभारी सरपंच के घेराव में शामिल महिलाओं ने जानकारी दी की पिछले दो तीन सालों ऐसी परिसर में पानी की समस्या

पवन कुमार आगदारी गुकुल ग्राम पंचायत वार्ड क्रमांक एक के सदस्य हैं। अगर इनकी माने तो इन्होंने 2017 को ही को ही पंचायत में दलित बस्ती फंड से नया ऊर्जा दोनों पास वार्ड क्रमांक एक मध्य पानी टचाई भरपूर है सदस्यगण और नागरिक निवेदन समझा अर्ज समझा मासिक सबराव समझा ये सर्व वारंवार घेन रहे तरी पण त्याच्यावर कोणतेच कामं करत नाही गुगूस ग्रामपंचायत म्हणून आम्ही पूर्ण जन आंदोलन म्हणून आज सर्व पाडाची महिला आणि सर्व पुरुष आणि सर्व सदस्यगण आणि वरिष्ठ नागरिक सर्व उपस्थित झालो उपस्थित झाल्यानंतर सरपंचासोबत चर्चा झाली निवेदन दिलो सरपंचानं म्हटलं की तर लवकरात लवकर तुमचं काम आम्ही करून देऊ सर्वे करू आणि काम करून देऊ आणि ते तर दहा दिवसाचं मुदत मागितलं पण आम्ही सामान्य सा सरपंच आणि ग्रामपंचायत गुगोस यांना आम्ही एक महिन्याचा वेळ देऊ या एक महिन्यात जर समजा पाईपलाईन फिट जाऊन आम्हाला पाणी आलं नाही लोकांची समस्या सुटली नाही तर आम्ही याच्यापेक्षा मोठा तिरवा आंदोलन करू पूर्व सरपंच व सदस्य पुष्पा मेश्राम की माने तो जब सरपंच पद पर थी तो उस समय वार्ड क्रमांक में कुछ भी कमी नहीं थी लेकिन अब वहाँ पाणी की समस्या निर्माण हो गई है गेल्या दोन तीन वर्षापासून वार्ड नंबर एक मध्ये उड़िया मोहला मध्य पानी का प्रश्न निर्माण झालेला आहे तर हो मी जेव्हा सरपंच पदावर कार्यरत होते तेव्हा मी वार्ड नंबर एकमध्ये काही प्रमाणात काम केलेलं आहे परंतु आता या महिलांचं काम आहे की ज्या भागामध्ये खूपच पाणी टंचाई आहे तिथं खूप आवश्यकता आहे त्या भागामध्ये अजूनही पाईन पाईपलाईन पोचलेली नाही तर आता सध्या मी नाही आहे या पदावर सरपंच पदावर तर उपसरपंचाकडे पदा कारभार आहे त्यामुळे त्यांचं म्हणणं आहे की दोन चार दोन तीन महिने झाले आम्ही निवेदन देतो पण आमचं काम झालं नाही तर ते त्याच प्रश्नावर तोडगाम तोच प्रश्न घेऊन आज ग्रामपंचायतमध्ये उपस्थित झाल्या आणि आज प्रभारी सरपंच तो एक तो तो। काम आश्वासन ग्राम पंचायत प्रभारी सरपंच संतोष डुने ने जानकारी देते हुए कहा कि नागरिकों की समस्याओं को एक से डेढ़ महीने के अंदर पूर्ण करने का आश्वासन दिया है। महिलाओं का घेराव इसलिए था कि वहाँ पे पानी का थोड़ा प्रॉब्लम है कि वहाँ पे उनको नल कनेक्शन वगैरह नहीं है लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं अभी हमारे यहाँ पे पांच लाख की नई टाके का उद्घाटन हुआ है और माननीय अध्यक्ष देवराव जी भोंगड़े के नीचे इतना बड़ा कार्य हुआ है और देवराव भोंगड़े जी का ये संकल्प है कि हमारे पूरे गांव को हर दिन पानी मुहैया कराया जाए और इस विषय को लेकर हम गंभीर है और हमारी कमेटी पूरी तरह से तैयार है कि हर लोगों को घर घर पानी पहुँचाया जाए ज्यादा से ज्यादा हम लोग ये एक डेढ़ महीने के अंदर में ये सारी प्रॉब्लम दूर करने की कोशिश में है संवाददाता प्रणय कुमार बड्डी की रिपोर्ट